नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता न्यूज लाइव में आपके साथ जितेंद्र। खबरों की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। खबरों की शुरुआत करेंगे, रुख करेंगे अगली खबर का, जो कि मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के चिचोली से हमारे पास आ रही है, जहां कांग्रेसी कार्यकर्ता और भाजपा कार्यकर्ताओं ने मिलकर किसानों के साथ क्षेत्र में अतिवर्षा के चलते हुई मक्का, सोयाबीन, धान की फसल को लेकर तहसील कार्यालय में धरना प्रदर्शन किया और महामहिम राज्यपाल के नाम तहसीलदार लवीना घाघरे को ज्ञापन सौंपा। आपको बता दें, ब्लॉक में भारी बारिश के चलते नष्ट हुई फसल का जल्द सर्वे कर मुआवजा दिया जाए ताकि किसानों को राहत मिल सके। किसानों का कहना है बिजली बिल भी अधिक आए हैं, जिसको लेकर भी विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारियों को ज्ञापन के माध्यम से आपबीती सुनाई और उधर अधिकारियों की मनमानी थमने का नाम ही नहीं ले रही। चिचोली संवाददाता सुरेंद्र बाबने की रिपोर्ट। लोग परेशान है बहुत। नहीं, हम सर्वे कराएंगे। सर्वे क्लियर ये नहीं है कि क्या शासन देगा या बीमा। अगर सर्वे है वो तो कॉमन है। और बीमा का पहले भी नहीं मिल पाया। हमारे यहाँ तो बड़ा बंदर बात हुई है बीमा की। नहीं, हम वो जो सर्वे है एक बार तो सब किसान परेशान, आपके बारे में पूरा मतलब इसका बीमा लेना पेपर दो ना। हाँ, इसलिए तो हम एक मिनट आगे हाँ बता दें क्या वही वाला लाता है। अरे क्यों भैया